HSO fuel saver product and JCB 5000 cc engine. Amp meter and power indicator, water low indicator and water full indicator and switch on off. Water fill, filled water and air valve, output HHO गैस, यहाँ से लेते हुए ये पाइप जाएगी बबलर में और ये प्लस माइनस पावर और ये है सेंसर वायर जो कनेक्ट किया जाएगा ऑल्टरनेटर के साथ। ये कनेक्ट करना है बैटरी के साथ और ये वायर है यहाँ पर अर्थ। ओके, यहाँ पर कूलिंग फैन है और ये पाइप यहाँ से जाती हुई यहाँ आएगी, एक ये वाली यहाँ से लेके ये आती है बबलर में, यहाँ पर इनपुट लाइन तो किट में से ये पाइप आती है, ये पाइप इनपुट किट में से आती है। उसके बाद यहाँ से बबलिंग होते हुए ये पाइप में आउटपुट गैस जाएगा इंजन के एयर सिलेंडर में और वो लास्ट वाली पाइप यहाँ पर ये एयर क्लीनर में कनेक्ट करनी है जो इनपुट गैस आती है और वहाँ पर सिलिकॉन से ठीक से वो पाइप को सोल्ड करना है। तो ये इस तरह का इंस्टॉलेशन है हाइड्रोजन फ्यूल सेवर HSO किट फॉर JCB 5000 cc इंजन डीजल 4 सिलेंडर 1 2 3 4। ये सिस्टम ऑटोमेटिकली है, जब इंजन स्टार्ट होता है तब भी ये प्रोडक्ट ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगी, इंजन ऑफ होने पर ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगी। तो इसमें एक सेंसर वायर जो ऑल्टरनेटर में लगता है। अब हम इस इंजन को यानी कि ये मशीन को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने एक कीज लगा दी है और ऑलरेडी पावर ऑन हो चुका है, लेकिन यहाँ पर किट ऑन नहीं हुई। अब हम इंजन स्टार्ट करते हैं तब ये किट ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगी। आप देख रहे हैं प्रोडक्ट ऑन हो चुकी है। यहाँ पर LED चिन्ह दिखाई दे रही है जो वाटर लेवल, पावर एंड वाटर कूल का सिग्नल दे रही है। अब हम देखते हैं आउटपुट हाइड्रोजन बबलर में जो दिखाई देगा, वहाँ जाके देखते हैं। बढ़िया प्रोडक्शन हाइड्रोजन।
बंद कर